अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये 2 पीस तैयार हुए हैं डबल पैनल में सीलिंग फैन बेंडिंग मशीन के। इसके अलावा सिंगल लाइट, डबल लाइट, टेबल वाली सारे मॉडल अवेलेबल हैं हमारे पास। ये सारे मॉडल अवेलेबल हैं। इसके अलावा टेबल वाली ये हमारे नंबर हैं, इन पर रब्ता कर सकता है। कार्गो ऑल पाकिस्तान है। 300 डाइयों के 32 स्लॉट, 36 स्लॉट और 28 स्लॉट के। 1 साल की मुकम्मल वारंटी। ऑटो रिवर्स फॉरवर्ड, ऑटो क्लच ब्रेक सिस्टम। जितनी टर्नें लिखेंगे 0 पे ब्रेक लगेगी। ब्रेक सिस्टम भी लगा है, क्लच सिस्टम इसमें। देखिए माशाल्लाह से ये डिज़ाइन चेक करें कितना प्यारा है। अगर कोई भाई हमारे पास खुद आना चाहता है, ये हमारा एड्रेस है 190 स्टॉप पर तेल वाला डिपो PSO का उसके पास है। ठीक है। अगर किसी भाई ने ऑनलाइन मंगवानी है तो ऑनलाइन भी मिल जाएगी 1 साल की मुकम्मल वारंटी के साथ।